नमस्कार दोस्तों, ये जो इलेक्ट्रिक मशीन है आरती मशीन 22 इंच का है और इसका जो नागर है 22 इंच का है, बड़ा वाला स्टील का। और 4 झालर है। इसका जो घंटी है 4 घंटी है, इन 2 झालर है और इसमें शंख फिटिंग किया हुआ है। बहुत दिन से लोग इंक्वायरी था कि शंख क्यों नहीं आ रहा है। अभी नया मशीन बना गया है शंख वाला का। इसमें शंख भी बजेगा और नागरा भी बजेगा। बजा के दिखा देता हूँ। और ये मशीन को आप इंडिया से कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं। हमारा होम डिलीवरी अवेलेबल है। इंडिया से जहाँ भी आप बोलो डिलीवरी हो जाएगा और उसमें हम बढ़िया पैकिंग करके देते हैं। कुछ भी डैमेज नहीं होगा आपका। आप कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। धन्यवाद।